आप सभी को नमस्कार। मैं आज आपको बताऊंगा कफ, खांसी, दमा के बारे में। खांसी क्यों होती है, क्या कारण है खांसी का, और हमारी कफ सिरप को आप पियो, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। यह है स्वामी धर्मानंद कफ सिरप। आओ हमारे ब्रांड में कफ कोल्ड से छुटकारा पाए स्वामी धर्मानंद कफ सिरप से। मैं आज आपको बताऊंगा कफ सिरप के फायदे। यह है स्वामी धर्मानंद कफ सिरप। इसको आप पियोगे तो आपका खांसी ठीक हो जाएगी। इसमें मुलेठी है, हल्दी है, अदरक है, सौंठ है, काली मिर्च है, जौ है, अजवाइन है, पता नहीं क्या क्या चीज है इसमें। मैं आज आपको इस चीज के बारे में आपके YouTube पे आया हूँ, Instagram पर आया हूँ, तो जरूर इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। फिर मैं आपको बताऊंगा खांसी क्यों होती है, खांसी का क्या कारण है। खांसी का कारण है ना, घी खा लिया, मावा खा लिया, दूध पी लिया, इसमें पानी पी लिया। इससे क्या होता है, हमारा जो अंदर का है ना वो चिपक जाती है, फिर हमारे फेफड़ों से खांसी निकल के आती है। इसे कहते हैं खांसी। तो हम आओ हमारी स्वामी धर्मानंद ब्रांड की शरण में। आज हम आपको बताएंगे खांसी के बिल्कुल ठीक नॉर्मल। हमने दूर दूर से, भारत के इस कोने से लेके सहारनपुर से लेके हरिद्वार तक, राजस्थान से लेके बहरोड तक, ऐसे ऐसे हमने बहुत ठीक किए। आप भारत में, पूरे भारत में कहीं से भी हमारी कफ सिरप ले सकते हो। यह स्वामी धर्मानंद पर कॉल करें और हम आपके जहाँ पर होगा आपके चिकित्सालय पर पहुँचा देंगे, घर पर पहुँचा देंगे।